Hello everyone, welcome back. In today's video, we are going to talk about BCD code, XS3 codes and gray codes. So let us start with BCD codes. Now BCD stands for binary coded decimal. We have already seen that decimal numbers may there are this 10 digits 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 that we use. And if we convert these numbers into their binary equivalent, that is nothing but BCD code. So over here for conversion we use that same logic 8421 wala, the same thing that we use for octal and for hexadecimal number system. If you have not seen the previous video, please check out those videos as well. So 0 will be written as 0000. 1 ke liye we will write 000 and 1. 2 will be written as 0010, 3 will be written as 0011, 4 will be written as 0100, 5 will be written as 0101, 6 is written as 0110, 7 is written as 0111 because it is 4 plus 2 plus 1, 8 is written as 1000, and 9 is written as 1001. So this is the BCD code, binary coded decimal numbers. There is no 10, 11, 12, 13, 14, 15 over here like hexadecimal numbers. Those are invalid BCD numbers. So this is the BCD code that we have. Let us say we are given the example to write the BCD code for 29. Now this is decimal number. BCD code will be 2 ke liye aa jayega 0010 and 9 will be written as 1001. So this is our BCD code. I hope this is clear to everyone. We are not going to write it like the binary numbers jo hum pehle likhte the. For every digit, we'll be using the code from the above table jo humne yahan pe likha hua. Right. Now the next code that we are going to talk about is XS3 code. Now what is this XS3 code? So jo humara BCD code hai, usi ko hum log kya karte hai? Plus 3 karke likh dete. So when we have any number, usme hum 3 add kar denge. 3 is 0011. So 0 ka code kya hoga? So it will be 0 plus 3, which will be 0011. 1 ke liye it will be 1 plus 3, which is 4. So basically ye 4 wala code main yahan pe likh dunga. It will be 0100. 2 ke liye will be writing the code for 2 plus 3, 5. So, ye yahan pe aa jayega 0101. Similarly, 3 ke liye 3 plus 3, 6. So, aa jayega 0110. 7 yahan pe aa jayega 4 ke liye, kyunki 4 plus 3 kya hoga? 7. Similarly, 8 yahan pe aa jayega, kyunki 5 plus 3 kya ho jayega? 8. 6 ke liye we will have 6 plus 3, 9. 7 ke liye we will have 10, which is written as 1010. 8 ke liye we will have 11, which is 8 plus 2 plus 1. And 9 ke liye we will have 9 plus 3, 12, which is 8 plus 4. So if same number 29 ka mereko XS3 code likhna hai, then 2 will be written as 5 aur uska code hai 0101. 9 ka code aa jayega 9 plus 3, 12, yani 1100. So this is XS3 ka code. Now if you observe, there is one interesting property of XS3. The code for 0 and the code for 9 is exactly complement of each other. Complement in the sense 0011 ka agar main complement le lu. Complement matlab 1 ke jage pe 0 likhunga main aur 0 ke jage pe kya likhunga? 1. Similarly, 1 और 8 का कोड एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है. Similarly, you will find 2 and 7 का कोड एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है. 3 और 6 का कोड एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है and 4 और 5 का कोड एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है. So this XS3 वाला कोड has self complementing property and ये subtraction के लिए useful हो जाता है digital circuits में. I hope अभी आपको concept clear है BCD code, XS3 code कैसे लिखना. Now let us go ahead with the gray codes. सबसे पहला understanding develop कर लेते हैं कि gray codes का जरूरत क्या है. So if I write a hexadecimal code for 5, the hexadecimal code will be 0101, and for 6 the hexadecimal code will be 0110.
सो ओवर ईयर द वैल्यू ऑफ द नंबर चेंज्ड बाय ओनली वन, बट अगर आप देखोगे यहाँ पे ये वाला बिट चेंज हो गया एंड ये वाला बिट चेंज हो गया, बेसिकली दो बिट की वैल्यू यहाँ पे क्या हो गई है, चेंज हो गई है ना। सिमिलरली इफ यू लुक एट द हेक्साडेसिमल कोड ऑफ 7 विच इज 0111 एंड हेक्साडेसिमल कोड फॉर 8 इज 1000। सो ओवर ईयर वंस अगेन व्हाट वी ऑब्जर्व इज कि यहाँ पे वैल्यू तो एक से ही चेंज हुआ, बट यहाँ पे नंबर ऑफ बिट्स जो चेंज हो गए वो क्या हो गया, बहुत ज्यादा हो गया। नाउ इन सम प्रोसेसेस वी डोंट वांट कि एक वैल्यू चेंज करने पे ज्यादा बिट्स चेंज हो, तो इसके लिए वी हैव दिस ग्रे कोड्स विच इंश्योर्स कि सक्सेसिव नंबर्स के जो कोड्स है वो खाली एक बिट से चेंज हो, एंड दे आर वाइडली यूज इन शाफ्ट एनकोडर्स। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड कि ग्रे कोड्स बनाते कैसे। सो इफ आई हैव 2-bit कोड्स, सो 2-bit कोड अगर है तो उसमें चार पॉसिबिलिटी है, 0001 10 एंड 11। सो ये तो नॉर्मल बाइनरी कोड हो गया। अब इसका ग्रे कोड कैसा बनेगा, तो ग्रे कोड बनाते वक्त जो MSB वाला पार्ट है यानी लेफ्ट हैंड साइड वाले बिट्स है उनको हम चेंज नहीं करते, मीन्स वो सेम रहेंगे 0011। और जो सेकेंड कॉलम है उसमें वॉट वी डू इज वी पैक दीज वंस बिटवीन दीज जीरो, यानी ये वंस को मैं ऐसा लिखूंगा और ये जीरोज ऐसा आ जाएंगे और ये बन जाता है हमारा ग्रे कोड। सो ये है वैल्यू 0 1 2 3। तो अगर आप 1 से 2 जा रहे थे तो पहले दोनों बिट चेंज हो रहा था, लेकिन अभी आप जब 0 से 1 जा रहे हैं तो खाली एक बिट चेंज हुआ, जब आप 1 से 2 जा रहे हैं तो यहाँ पे एक बिट चेंज हो रहा है, यहाँ पे जब आप 2 से 3 जा रहे हैं तो वापस से सिर्फ एक ही बिट चेंज हो रहा है। लेट अस डू इट फॉर 3-bit कोड। सो नंबर्स आ जाएंगे 0 1 2 3 4 5 6 एंड 7। इनका बाइनरी कोड आ जाएगा 0001 0101 0110 0111 1010 1101। अब ग्रे कोड के लिए क्या करेंगे, तो जैसा मैंने बोला सबसे पहला वाला कॉलम एज इट इज रख दो, यानी 4 0 और 4 1 एज इट इज आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्या करना है, तो नेक्स्ट वाले में हम क्या करेंगे, ये वन को पैक करेंगे ये जीरोस के बीच में, तो ये जो 4 1s है इनको बीच में लिख देंगे हम लोग, और ऊपर से 2 0s और नीचे से 2 0s, ये पैक हो गया। दूसरा तरीका इसको समझाने का, याद रखने का, रिफ्लेक्टिंग प्रॉपर्टी है। तो अगर मैं यहाँ पे बीच में इसको डिवाइड करूँ ये कोड को, तो ऊपर वाला कोड और नीचे वाला कोड आपको एग्जैक्ट रिफ्लेक्शन दिखेगा एक दूसरे का। अब नेक्स्ट वाले कॉलम के लिए क्या करेंगे, तो ये जो 4 का ग्रुप हुआ है 0011, अब इनको हम लोग पैकिंग ऑफ 1 करके लिखने वाले, तो 2 1s ऐसे आ जाएंगे और इनके आजू बाजू 0, सिमिलरली 2 1s यहाँ पे आ जाएंगे और आजू बाजू में 0 आ जाएगा। एंड वंस अगेन अगर मैं यहाँ पे मिरर रखूँ तो ये एक दूसरे का क्या है, यहाँ पे रिफ्लेक्शन। आई होप ग्रे कोड कैसे लिखते हैं आपको समझ में आ गया। सेम वे 4 डिजिट का भी रहेगा तो आप ऐसे ही लिख सकते हैं ना। तो प्रॉब्लम कम्स कि अगर बड़ा नंबर दिया है तो हम ये मेथड से थोड़ी सॉल्व करते रहेंगे, टेबल बना इतना बड़ा बड़ा कोड्स अगर बड़े नंबर का पूछ लिया 5 डिजिट 6 डिजिट का, तो उसका ग्रे कोड कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए भी एक मेथड है। लेट अस से हमको एक नंबर दिया हुआ है 1101, ये एक बाइनरी नंबर है और इसका हमको फाइंड करना है ग्रे कोड। तो बाइनरी से ग्रे जाने के लिए प्रोसेस क्या है कि पहला बिट तो एज इट इज रहेगा, जैसे हमने यहाँ पे भी ऑब्जर्व किया कि हम पहले कॉलम को चेंज नहीं कर रहे, जो MSB वाला बिट है उसको हम चेंज नहीं कर रहे। सेकेंड वाले बिट के लिए क्या करेंगे कि ये जो पहला बिट और दूसरा बिट है इनका हम एक्सोरिंग करेंगे, ठीक है। एक्सोरिंग में क्या होता है कि अगर इक्वल इनपुट से सेम इनपुट से तो आउटपुट होगा 0। अब नेक्स्ट वाले के लिए क्या करेंगे, पहला वाला और करंट वाले बिट को एक्सोर करेंगे। अब यहाँ पे क्या होगा, 1 और 0 डिफरेंट इनपुट्स है, तो डिफरेंट इनपुट्स के लिए एक्सोर क्या देता है, आउटपुट 1 देता है। नाउ इसके लिए क्या आ जाएगा, 1 और 0 के लिए वंस अगेन डिफरेंट इनपुट्स है तो आउटपुट क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा। सो 1101 कोड के लिए हमारा ग्रे कोड क्या आ गया, 1011। लेट अस टेक वन मोर एग्जाम्पल, 1010111 ये कोड दिया हुआ है और इसका हम लोग को बोला है ग्रे कोड फाइंड करो, तो सबसे पहला वाला बिट तो एज इट इज आ जाएगा विच विल बी व्हाट, 1। नेक्स्ट बिट के लिए हम क्या करेंगे, करंट बिट और पिछला वाला बिट का क्या करेंगे, हम एग्जॉरिंग करेंगे, तो 1 0 का एग्जॉर क्या आने वाला है, 1 आने वाला है। नेक्स्ट के लिए सेम चीज, 1 0 का हम क्या करेंगे, यहाँ पे एग्जॉरिंग करेंगे, तो ये क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा।
फिर से वन और जीरो का हम क्या करेंगे, एक्सोरिंग करेंगे, तो वापस से हमें क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा। फिर से हम वन और जीरो का एक्सोरिंग करेंगे यहाँ पे, तो हमें आ जाएगा वन। और लास्टली वन और वन का एक्सोरिंग करेंगे, विच आर सेम इनपुट्स, तो उसके लिए हमको क्या आ जाएगा, जीरो। सो दिस इज दी 6-बिट बाइनरी कोड का ग्रे कोड। नाउ लेट अस से अगर हमको ग्रे कोड दिया है और बोला है इसको बाइनरी में कन्वर्ट करो, तो सेम एग्जांपल ले लेते हैं 1011 वाला, और इसको हमको कन्वर्ट करना है किसमें, बाइनरी में। तो यहाँ पे भी फर्स्ट स्टेप तो सेम रहेगा कि पहला वाला बिट एज इट इज रखेंगे कि वन विल बी रिटन एज वन ओनली। सेकेंड बिट से हम क्या करते हैं, ये ग्रे वाला कोड ले लेंगे और उसके साथ में जो पहला बाइनरी का आंसर आ गया वो भी ले लेंगे। तो 1 0 का एक्सोर यहाँ पे क्या होगा, वन आ जाएगा। फिर यहाँ पे नेक्स्ट बिट के लिए हम क्या करेंगे, प्रीवियस जो रिजल्ट आया है बाइनरी का और ग्रे कोड का बिट, इनको लेके हम एग्जॉर कर लेंगे। तो 1 1 विल गिव अस 0, एंड फाइनली 1 और 0 यहाँ पे एग्जॉर कर लेंगे तो ये हमको दे देगा 1। तो अगर आप देख लोगे स्टार्टिंग का बाइनरी सीक्वेंस हमको यहाँ पे मिल गया 1101, और यहाँ पे भी आ गया है 1101। सेकेंड वाले एग्जाम्पल के लिए भी देख लेते हैं, ग्रे कोड हमको आया था 1111 10। इसको हम लोग पहला वाला बिट तो एज इट इज लिख देंगे बाइनरी में। नेक्स्ट बिट के लिए क्या करेंगे, ये जो करंट ग्रे कोड है और प्रीवियस बाइनरी का आउटपुट, इनको एग्जॉर कर देंगे। तो 1 1 विल बी 0। सिमिलरली अब ये 0 और ये 1 एग्जॉर होगा, ये हमको दे देगा 1 एंड 0 विल गिव अस 1। ये वाला 1 एंड 1 विल गिव अस 0। ये 0 एंड 1 विल गिव अस 1, एंड फाइनली ये वाला 0 एंड ये वाला 1 विल गिव अस अगेन 1। तो यहाँ पे हमारा सीक्वेंस देख लो, 1 0 1 0 11, ये मैच कर रहा है ये वाले सीक्वेंस के साथ में। आई होप प्रोसेस आपको क्लियर है। जब आप बाइनरी से ग्रे में कन्वर्ट कर रहे हो तो MSB एज इट इज रखो, और नेक्स्ट वाले बिट से प्रीवियस बिट के साथ में एक्सोरिंग करते जाओ, ठीक है। जब ग्रे टू बाइनरी कर रहे हो तो वापस MSB तो सेम ही रहेगा, लेकिन नेक्स्ट वाले बाइनरी बिट के लिए हम क्या करेंगे, प्रीवियस बाइनरी बिट जो आया और करंट ग्रे बिट, इनको हम क्या करेंगे, एक्सोर करेंगे। आई होप आपको ये तीनों कोड्स क्लियर है एकदम से। थैंक यू वेरी मच।